अस्सलाम वालेकुम जी। अभी बरसर काश्तकार भाइयों चलते हैं, बात करते हैं कि ये जो हालिया बारिशी स्पेल है, कल इसका इंशाल्लाह ताला आखिरी दिन होगा और ये कहाँ पर जो है मुमकिन तौर पर जो है वो शिद्दत के साथ जो है बरसने जा रहा है। हम आपको मुकम्मल तफ़सीलात बताते हैं, वीडियो को एंड तक देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया कीजिए और हमारी वीडियो को शेयर भी कर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं, तफ़सीलात आपको बताते हैं। कल जो है वो सोमवार वाले दिन सुबह के टाइम जो है ये सिलसिला जो होगा ये बलूचिस्तान के ऊपर मौजूद होगा, उसके जो सारी इलाके वहाँ मौजूद होगा तुर्बत उमाड़ा में। उसके बाद जहाँ पर शिद्दत इख्तियार करेगा तो ये खारान है, वासिक है, खुज़ार है, सुराब है, नोश की। ये सुबह के टाइम वहाँ पर जो है बारिश बरसाने का बाइस बनेगा और दोपहर तक ये सिलसिला वहाँ से आगे चला जाएगा। कोयटा है, मुस्लिम बाग है, ज़ियारत है, ये तमाम इलाके जो हैं यहाँ पर जो है वो हल्की-फुल्की जो है कहीं पर तेज़ जो है बारिश के इम्कानात रहेंगे। मुस्लिम बाग है, ज़ियारत है, मुस्तंग है, किला सैफुल्लाह है। आगे बढ़ें तो ये सिलसिला जो है ज़्यादा शिद्दत जब इख्तियार करेगा, जहाँ पर जो है गरज चमक के साथ जो बारिश के इम्कानात होंगे, सवाबी है, जैकबाबाद है, डेरा बुगटी है, लोरालाई है। यहाँ पर जो है ये शिद्दत के साथ जो है वो आंधी तूफ़ान और ज़ालाबारी के इम्कानात भी होंगे। इसके साथ-साथ अगर आगे बढ़ें तो रहीम यार खान, जामपुर, राजनपुर यहाँ पर जो है बारिश के इम्कानात होंगे और शदीद बारिश के इम्कानात होंगे, साथ में जो है वो आंधी तूफ़ान का भी खदशा होगा। डेरा इस्माइल खान है, लिया है, अगर हम आगे बढ़ें तो जनूबी पंजाब की तरफ जाएँ तो इन इलाकों के अंदर जो है वो मुमकिन तौर पर जो है बारिश के इम्कानात मियांवाली है। उसके बाद पेशावर है, ये इलाके जो हैं यहाँ पर जो है बारिश के इम्कानात होंगे। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये स्पेल जो है वो तगड़ा कहाँ पर जाकर होगा। आपको पता चले कि दोपहर के टाइम जो सुबह टाइम तकरीबन जो होगा ये कराची के अंदर भी बारिश के जो है वो चांसेस होंगे। दोपहर के बाद जो है ये सिलसिला बलूचिस्तान में हल्का होने के बाद जो है वो वस्ती पंजाब और जो बलाई पंजाब है वहाँ पर शिद्दत इख्तियार कर जाएगा। तो इसकी वजह से जो शुमाली इलाका जात हैं और केपी के इलाका जात हैं, इसमें पेशावर है, जंड है, इस्लामाबाद है, मुज़फ़्फ़राबाद, कश्मीर, खार और ये इलाके जो हैं यहाँ पर जमकर जो है वो बर्फ़बारी के इम्कानात भी हो सकते हैं और ज़ालाबारी के और तेज़ आंधी तूफ़ान के भी। शिद्दत के साथ यहाँ पर बारिश होगी। उसके बाद अगर हम वस्ती पंजाब की बात करें तो इसमें साहिवाल, शोरकोट, फैसलाबाद, सरगोदा, गुजरांवाला, लाहौर, कसूर, नारोवाल, शकरगढ़, झेलम, मंडी बहाउद्दीन यहाँ पर जो है दोपहर के बाद इस मौसम की जो शिद्दत है बहुत ही जो है वो शदीद हो जाएगी। तो ऐसे इलाके जिनमें सरगोदा है, मियांवाली, बन्नू, झेलम है, पेशावर है, फैसलाबाद है, अटक है, सवाबी है, हरीपुर है, इस्लामाबाद है, मंडी बहाउद्दीन है, कलर सईदा है। उसमें मरी का इलाका शामिल होगा, जैकबाबाद है, डेरा बुगटी है, राजनपुर है, सियालकोट, नारवा, शकरगढ़। तो यहाँ पर जो है शिद्दत के साथ जो है वो बारिश के इम्कानात होंगे। मौसम जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो यहाँ पर शदीद हो जाएगा। यहाँ पर ज़ालाबारी के इम्कानात हो सकते हैं फैसलाबाद और सरगोदा के डिवीज़न के अंदर, मंडी बहाउद्दीन के डिवीज़न के अंदर। यहाँ पर जो है मुमकिन तौर पर 20 एमएल से लेकर 40 एमएल तक जो बल्कि इससे भी ज़्यादा जो है बारिश के इम्कानात हो सकते हैं। तेज़ आंधी तूफ़ान भी साथ में होगा। अटक में जो है वो शिद्दत के साथ आप देख सकते हैं कि बारिश के इम्कानात होंगे। वाह कैंट है, उसके साथ सवाबी है, हरीपुर है और सवारी है। तो यहाँ पर जो है ये शिद्दत बहुत ज़्यादा हो जाएगी। यानी फैसलाबाद डिवीज़न, सरगोदा डिवीज़न, इसके साथ अटक जो है, यहाँ पर जो है कल शाम को जो है वो शाम तक जो है ये शिद्दत ज़्यादा इख्तियार कर लेगा। ननकाना साहब है, शेखुपुरा है जी, बुच्चे की है, साथ में जड़ांवाला है। तो यहाँ पर भी जो है वो जमकर जो है बारिश के इम्कानात होंगे। मुरीद का है, कामों की है, कसूर है, बेदियाँ हैं, ये तमाम इलाके जो हैं यहाँ पर जो है जमकर बारिश होगी। पसरूर है, ज़फ़रवाल है, नारोवाल है। तो यहाँ पर भी जो है एक तगड़ा स्पेल जो है वो गुज़रता हुआ, यानी कल जो स्पेल ये जाता हुआ जो है ये वस्ती पंजाब और बलाई पंजाब को अच्छी तरह से जो है वो धोकर जाएगा। यानी ये स्पेल जाते हुए जो है कल शाम को जो है वो दोपहर के बाद जो है वो शिद्दत के साथ जो है वो यहाँ पर बरसेगा। तेज़ आंधी तूफ़ान भी हो सकती है, ज़ालाबारी भी हो सकती है इन इलाकों के अंदर जिनको हमें बताया है। हम दोबारा बता देते हैं, सरगोदा, मियांवाली, बन्नू, झेलम, पेशावर, फैसलाबाद, अटक, स्वाबी, हरीपुर, इस्लामाबाद, मंडी बहाउद्दीन, कल्लर सईदा, मरी। उसके बाद जैकबाबाद है, डेरा बुगटी है, राजनपुर है, सियालकोट, नारोवाल, शकरगढ़। ये तमाम इलाके जो हैं कल यहाँ पर ज़ालाबारी के इम्कानात भी हो सकते हैं और यहाँ पर जमकर जो है बारिश के इम्कानात हैं। तो लिहाजा ये सूरत हाल है जी मौसम की। मज़ीद अपडेट हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे, लेकिन अब बता दिया है कल जो है वस्ती पंजाब की बारी है और बलाई पंजाब की बारी है।